इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको एयरटेल के IPTV बॉक्स में अगर साउंड में कोई प्रॉब्लम आती है, साउंड नहीं आते हैं आपको कहीं से भी, तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले रिमोट के अंदर चेक कर लेना है कि आपकी वॉल्यूम जो है होनी चाहिए बढ़ी हुई, ऐसे नहीं। और यहाँ पर एक म्यूट का बटन भी रहता है, ये म्यूट तो खास करके होनी नहीं चाहिए। अगर ये म्यूट होती है तो उस सिचुएशन में दिक्कत ज़्यादा होती है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि म्यूट नहीं होनी चाहिए। और फिर उसके बाद आपको क्या करना है ये देख लीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पर अपने IPTV की सेटिंग्स में चलते हैं। जो आपको करना है, सबसे पहले इसमें चलते हैं, क्लिक करते हैं, इसे खोलते हैं और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इस तरीके से, सिस्टम डायग्नोस्टिक्स का। ठीक है, यहाँ पर आपको दिखाई भी दे रहा होगा। यहाँ पर आपको क्या करना है कि इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जो है आपको कोई प्रॉब्लम अगर आती है जैसे कि साउंड वगैरह में, किसी चीज़ में, तो वो डायग्नोस्टिक्स में शो हो जाती है और ब्लैक कलर से दिखाई देती है। अगर इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है तो बैक कर दीजिए। अब मान के चलिए आपके एप्लीकेशंस में, किसी एप्लीकेशंस में साउंड की दिक्कत हो रही है, तो आप क्या करिए, एप्लीकेशंस को रिस्टार्ट पर लगा लीजिए और रिस्टार्ट कर लीजिए। और उससे पहले आप आपने इसको भी रिस्टार्ट करके रख लीजिए, ये भी बेटर है। अब यहाँ पर क्या करिए कि आप साउंड सेटिंग्स में फिर भी एक दफ़ा चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत तो नहीं है। एंड्रॉयड सेटिंग्स में जाइए इसके लिए और यहाँ पर डिवाइस प्रेफरेंसेस पर जाइए। ठीक है, और यहाँ पर आपको दिखाई देगा इस जगह पर डिस्प्ले एंड साउंड, डिस्प्ले एंड साउंड पर यहाँ पर नीचे जाइए। ठीक है, मैं बैक करता हूँ और यहाँ पर नीचे जाते हैं हम और यहाँ पर डिस्प्ले एंड साउंड को क्लिक करके खोलते हैं। और यहाँ पर आप जिस तरीके की हमारी ये सेटिंग्स है उस तरीके की ही यहाँ पर रहने दीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर साउंड है, देखिए यहाँ पर सिस्टम साउंड्स, ये आप ऑन रख लीजिएगा। ठीक है, और हाँ, एडवांस साउंड सेटिंग्स यहाँ पर भी ये इसी तरीके से सेटअप कर लीजिएगा जैसे हमारी है यहाँ पर। और यहाँ पर तीसरा डोल्बे ऑडियो सेटिंग्स, तो उसे भी यहाँ पर इस तरीके से ही रहने दीजिएगा। तो जब आप इतना सब कुछ कर लेंगे तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और फिर भी दिक्कत आती है तो फिर इसका बस सिर्फ एक ही तरीका है कि आप यहाँ पर अबाउट में जाइए। ठीक है, और यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट कर लीजिए। जैसे आप फैक्ट्री रीसेट करेंगे तो फिर हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो ये छोटा सा प्रोसेस रहता है बस इसका। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।